नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रोहन। आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं टेक्निकल रोहन चैनल पर। दोस्तों आज इस वीडियो में हम करेंगे ईआरडी कंपनी की पावर बैंक की अनबॉक्सिंग। जी हाँ दोस्तों, ये ईआरडी कंपनी है। ये जो है एक पावर बैंक है। इसको मैंने जो है ऑफलाइन मार्केट से परचेस किया है। ये मुझे 1,000 रुपये की पड़ी है और ये जो है 10,000 mAh की पावर बैंक है। जी हाँ दोस्तों, आजकल जो है ईआरडी कंपनी बहुत ही ज़्यादा चल रही है, जो कि इसके चार्जर भी आते हैं, ईआरडी की डाटा केबल वगैरह आती है। इसका जो है रिस्पॉन्स मुझे काफ़ी अच्छा मिलता है ईआरडी की चीज़ों का। सो मैंने जो है अब की बार ईआरडी की जो है पावर बैंक भी परचेस की है। इसकी आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे और जानेंगे कि इस बॉक्स के अंदर हमें क्या क्या मिल जाता है और जो है पावर बैंक हमारी कैसी रहती है, किस तरीके से दिखती है और इसको जो है यूज कैसे करेंगे। दोस्तों आइए अनबॉक्सिंग शुरू करते हैं। दोस्तों ये है हमारी पावर बैंक। दोस्तों आज हम इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे और जानेंगे कि क्या कुछ इसके साथ में हमें मिल जाता है। दोस्तों जान लेते हैं इसके बारे में कुछ। ये जो है दोस्तों, मैंने इसको ऑफलाइन मार्केट से परचेस किया है। ये मुझे 1,000 रुपये की पड़ी है और जैसा कि मैंने बताया ये 10,000 mAh की पावर बैंक है। और दोस्तों साथ में जो है मुझे 3 महीने की जो है वारंटी मिली है कि आपकी जो है पावर बैंक अगर 3 महीने के अंदर अगर कुछ प्रॉब्लम आती है, कुछ ख़राब होती है, तो आपको जो है रिप्लेस करके दूसरा जो है पावर बैंक दिया जाएगा। दोस्तों इसकी रिप्लेसमेंट वारंटी मिली है मुझे, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे हैं, यहाँ पे लिखा हुआ है। दोस्तों बहुत ही अच्छी पावर बैंक है। मेरा दोस्त जो है इसको यूज करता है। उसने बताया कि जो है इसको यूज करो, बहुत ही अच्छी पावर बैंक है। मैंने भी जो है इसको परचेस कर लिया। देखेंगे इस बॉक्स के अंदर हमें क्या क्या मिल जाता है। आइए इस बॉक्स के अंदर से जो है पावर बैंक को निकालते हैं, इस बॉक्स को ओपन करते हैं। दोस्तों शायद हमारे इस बॉक्स के अंदर पावर बैंक ही है और कुछ नहीं है। इसमें यूज़र मैनुअल या फिर यूज़र गाइड वगैरह भी नहीं दी हुई है, ना कोई वारंटी कार्ड वगैरह है। देखते हैं। दोस्तों ये है हमारी पावर बैंक और इसके साथ में शायद ये मिल जाती है एक इसको चार्ज करने के लिए डाटा केबल, जो कि बहुत ही छोटी है लेकिन जो है ये ईआरडी कंपनी की है। बहुत ही अच्छी ये डाटा केबल भी है, छोटी सी है, जो कि पावर बैंक में जो है आपके यूज़ करने के लिए दी हुई है। इससे जो है आप मोबाइल भी चार्ज कर सकेंगे और पावर बैंक को भी चार्ज कर सकेंगे। और इस बॉक्स के अंदर हमें कुछ भी नहीं मिल जाता है, एक पावर बैंक और एक ये है जो डाटा केबल। दोस्तों ये है हमारी पावर बैंक, जैसा कि यहाँ पे लिखा हुआ है। पावर बैंक जो है इसके बारे में ईआरडी कंपनी की है और 10,000 mAh की है, मेड इन इंडिया है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। और यहाँ पे जो है इसकी पावर बटन दी हुई है, जिसको दबाने से जो है ऑन होगा। और ये जो है आउटपुट 1 है और ये जो है आउटपुट 2 है। दोस्तों यहाँ पे जो है आपको 2 USB पोर्ट मिल जाते हैं अपने फ़ोन को चार्ज करने के लिए, और यहाँ पे एक मिल जाता है माइक्रो USB, जिससे जो है आप जो है अब इस पावर बैंक को चार्ज कर सकेंगे। और ऊपर की साइड में जो है यहाँ पे मिल जाती है आपको LED लाइट, जो कि इंडिकेट करेंगी कि आपकी जो है इस पावर बैंक में बैटरी कितनी है। दोस्तों जैसा कि मैंने इस बटन को दबाया, जैसा कि देख रहे हैं इसमें जो है ये एक लाइट ब्लिंक हो रही है। इसका मतलब जो है इसमें जो है काफ़ी कम जो है मान के चलो 25% जो है बैटरी है, क्योंकि जो है 4 LED लाइट दी हुई है। तो 100% में समझ लो कि एक अगर जल रही है, जो है 25% इसमें बैटरी है। दोस्तों ये जो है कुछ इस तरीके की हमारी पावर बैंक दिखती है। काफ़ी अच्छा डिज़ाइन है, स्क्रैचलेस डिज़ाइन है इसका। इस पर जो है स्क्रैच आपके नहीं लगेंगे। ये हमारी है पावर बैंक और जो है ये काफ़ी अच्छी पावर बैंक दिख रही है। काफ़ी अच्छी जो है इसकी ग्रिप बनती है हैंड में पकड़ने पर, और इसकी जो है थिकनेस थोड़ी ज़्यादा है, बट कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। आप जो है आराम से इसको यूज कर सकेंगे। दोस्तों इस बॉक्स के अंदर हमारा इतना ही मिल जाता है और कुछ भी नहीं है। इस बॉक्स के अंदर एक ईआरडी की डाटा केबल और जो है एक ईआरडी की पावर बैंक। दोस्तों पावर बैंक जो है हमारी बहुत ही अच्छी है। आई होप कि आप सभी को हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा लीजिए, ताकि आने वाली वीडियो पहुँचे सबसे पहले आप तक। दोस्तों नमस्कार, मिलते हैं अगली वीडियो में।